बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। आज लेकर आया हूँ मैं आपके लिए बेबी पेसिफायर विद चैन होल्डर की अनबॉक्सिंग। चलिए चलते हैं टाइम ज़ाया किए बगैर अनबॉक्सिंग की तरफ। ये देखिए जी, ये डिज़ाइन है, एलिफेंट बना हुआ है क्लिप के ऊपर। ये कार्टून सा बना हुआ है इसके ऊपर। बैक पे ये चेन है इसकी, बेबी पेसिफायर इसकी। देखिए जी, ये ब्यूटीफुल डिज़ाइन है, बहुत प्यारा सा क्यूट सा एलिफेंट बना हुआ है। ये इसका लैम्प है, ऐसे इसमें ग्रिप हो जाएगा, ठीक है जी। और ये इसकी चेन है वाइट कलर की, यहाँ से ये ओपन हो जाती है, ये ऐसे और ऐसे लग जाएगी। ये इसकी पेसिफायर है, ये इसका ऊपर टैप भी है। पेसिफायर का निप्पल ये टाइप का है, ये चेक करेंगे। इसको थंब वाला कहते हैं, ये थोड़ा सा बट बना होता है। ठीक है जी, उम्मीद करता हूँ आपको ये बहुत पसंद आएगी। अगर आपको पसंद है ये, तो इस वीडियो